नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सीने में इन्फेक्शन, गड़गड़ाहट वाली खांसी होती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर बशीर खान यूसुफ़ज़ई आपसे मुखातिब है। सर्दी के दिन हैं, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, सीने में इन्फेक्शन ये आम से मसले हैं। खुसूसन छोटे बच्चों में अगर आप देखें तो खांसी के साथ उनके सीने से आवाज़ें आती हैं, गड़गड़ाहट वाली खांसी होती है, सीने में रेशा होता है और आपको महसूस होता है कि सीना रेशे से भरा हुआ है, घड़घड़ाहट की उसकी आवाज़ आती है। या फिर बुज़ुर्गों में ऐसे बुज़ुर्ग जो कमज़ोरी की वजह से रेशा उनका सीने से निकलता नहीं है, खांसते तो रहते हैं, सीना भी रेशे से भरा होता है लेकिन वो बलगम निकलता नहीं है। तो ऐसे बुज़ुर्गों के लिए या फिर बच्चों के लिए, और अगर बच्चों में इसके साथ उल्टी भी हो जाए तो और भी बेहतरीन दवा है, इसका नाम है एंटम टाट। इसका इस्तेमाल किया जा सकता है जिससे सीने से सारी बलगम, सारा रेशा निकल आएगा और बच्चे या बूढ़े बिल्कुल सुकून से हो जाएंगे, खांसी भी इंशाल्लाह उनकी ख़त्म हो जाएगी। सेहत एक नेमत है, अपनी सेहत का बहुत सारा ख्याल रखिए। तमाम सुनने वालों को डॉक्टर बशीर खान यूसुफ़ज़ई का सलाम पहुँचे।